इमेजिन करो तुम रात को सोते हो और एक अजीब कंटिन्यूअस हमिंग साउंड सुनाई देता है जो किसी और को सुनाई ही नहीं देता। ये मिस्टीरियस हम दुनिया के कई शहरों में सुना गया है, इंग्लैंड, न्यू मेक्सिको और इंडिया के कुछ एरियाज में भी। एक लो फ्रीक्वेंसी गुनगुनाहट जैसे इंजन या वाइब्रेशन हो, लेकिन सोर्स कभी मिला ही नहीं। सबसे अजीब बात, ये सिर्फ कुछ लोगों को सुनाई देता है। कुछ साइंटिस्ट कहते हैं ये टिनिटस या बैकग्राउंड नॉइज है, लेकिन जब एक पूरा गांव एक हाई टाइम में हम सुनता है, तब साइंस भी कंफ्यूज हो जाता है। क्या ये अर्थ खुद कोई सिग्नल भेज रही है या फिर कुछ और? अगर तुम भी कभी रात में हम सुनी है, तो तुम अकेले नहीं हो। मिस्ट्री के लवर्स की दुनिया में एंट्री लो, अभी सब्सक्राइब करो।